कैसे हैं आप? ठीक ठाक? अल्लाह करे खुश आबाद रहें। आज हम तंदूरी सब्जी बना रहे हैं। हम आपको दिखाएंगे कैसे बनती है। ये लहसुन, हरी मिर्च ये ग्राइंड कर रही हूँ। ये लहसुन, हरी मिर्च और ये सिरका डाल रही हूँ थोड़ा सा, ताकि मशीन भी चले और मेरा काम भी हो जाए। ये ग्राइंड हो गया है। अब ये मसाला लगा के रख देंगे, फिर शाम में हम तंदूर पे बनाएंगे। चटनी बना रही हूँ ये शाम के लिए। ये पुदीना है, धनिया है, नमक और ये इमली वाला पानी। पुदीना है, धनिया है, नमक और ये इमली वाला पानी। ये हमने परसों गोलगप्पे बनाए थे, ये पानी बचा हुआ था। इसमें ज़ीरा भी है, धनिया, नमक चख लें। बेहतरीन खट्टी मज़े की है, शाम में खाएंगे। टाटरी, धनिया, सफ़ेद ज़ीरा, ये मिक्स हैं दोनों बराबर। लहसुन, हरी मिर्च, ये जो पेस्ट बनाया है अभी। वैसे आप पाउडर भी डाल सकते हैं लहसुन का। लेमन, लगा रहे हैं अच्छी तरह। अब मसाला लग गया है। वैसे आप लोग ग्लव्स पहन के लगाइएगा, क्योंकि हरी मिर्चें भी हैं और रेड मिर्चें भी हैं, हाथ जल जाएंगे। ये भी बनाएंगे। थोड़ी सी माश की दाल भी बनाएंगे, ये अब भिगो के रख देंगे। ये अब भिगो के रख दूँगी। अब मैं जाऊँगी सफोज पे, अपनी शॉप पे, फिर मैं शाम में आऊँगी, फिर हम खाना बनाएंगे शाम को। दोपहर का ही अच्छा शॉप को आगे से सब दाल चढ़ेंगे वैसे नाल कोले बात ये सिमल का प्रोसेस ही बड़ा चलो दाल डाल रहे हैं। झागे ना डर भी किसी झागे
हम ये वाली मिर्चें इस्तेमाल करते हैं, बहुत अच्छी हैं, इस्तेमाल करके देखें। ये खालिश है, इसका कलर भी अच्छा है, ये हमारी अपनी है। हल्दी भी मैं अपनी बनवाती हूँ। प्याज ब्राउन हो गया, लहसुन डाला, उसके बाद टमाटर डालेंगे, उसके बाद नमक मिर्च हल्दी। वैसे नमक हमने दाल में पहले डाला हुआ है। ये दाल वाला पानी जो है ना, उबाली थी ना, वो निकाल लिया, वो डालेंगे इसमें। अब ये मसाला बिल्कुल जब गल जाएगा फिर दाल डाल देंगे। दाल डाल दी है, इसे थोड़ी देर दम देंगे, इसे हल्की आंच पे। थोड़ा सा पानी डालेंगे, वही दाल वाला, हल्दी थोड़ी सी डालें। गरम मसाला डाल देंगे, बस चूल्हा बंद कर देंगे। Tasla. What is one? Ini kendi de. Lezzet kalitesi. Sebut. Hatta ya. Umsi lezzet bes. ये अब हम बांध रहे हैं इसे। पहले एक टांग बांधेंगे, स्किन वाली नहीं है इसलिए थोड़ा तेल लगा दें। ये अब हम पका रहे हैं नीचे उतार के, ये अभी खड़ी है। ये थोड़ी, इसे हम इस तरह करेंगे, थोड़ी खड़े, ये बस करें।
ਵਾਲੋ ਇਵੇਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਐਂਡ ਇਹ ਇਵੇਂ ਹਾਂ ਜੀ ਇਹ ਇਵੇਂ ਵਾਲੋ ਸਿੱਕੇਂਦੇ ਹੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਵੇਂ ਕਰਤੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਉਹ ਕੋਨੇ ਟੰਗੇ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਉਥੇ ਹੀ ਪੱਕਦਿਆਂ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲਦਾ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਲੋਕ ਨੇ ਨਾ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਸੇਕ ਬਹੁ ਹੈ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਸਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ सही बन गई खींचेगा चाय ऐसा जो मिसाल से ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਗੁਲਾਬ